Welcome to our second class of Java. Now, I want to discuss about the history of Java. The history of Java belongs to the year 1991 when the project was going on known as the Green Project, headed by the James Hosling. James Hosling was the head project leader and that was in 1991 when the language was generated that follows every feature to be used in internet-based application, mainly platform independency and the object-oriented programming concepts. We will discuss the object-oriented programming concepts, all the hopes in further classes. Now, I just want to discuss the history of Java. Before coming to the history of Java, I want to just make a brief note what we have discussed in the first class. Okay, these are the key points of the class one. Compiler generates the source code into the bytecode on the server side. So what we have discussed, server side pe kya hota hai, the source code was converted into the encrypted code that is known as the bytecode. The second point is JVM executes the bytecode by converting them into the machine language. Ab client side pe kya hoga? On the client side, the JVM was submitted and that JVM is used to convert the bytecode into the machine language code. Ab aapne dekha hoga, compiler used here generate the bytecode and this generate the machine language code. So Java compiler is an operating system independent, but JVM is OS dependent. JVM is client side with us, that is the operating system dependent, but the Java compiler is OS independent. I hope you will understand. So let us, for the detail of this point, you can go through my first video. I'm going to run this. Now, coming back to the history of Java. So, then there we go. The new language was generated while doing the work on Green Project. That is, and they named it as O. O-A-K. Why it is O? Is a brief history of उन्होंने क्या नाम दिया उसको O. The O is belongs to the tree that was outside the office in which the project meeting was going on. उस प्रोजेक्ट की मीटिंग जहां पे हो रही थी वहां उसके बाहर एक बहुत ओक ट्री था, सो दे नेम दैट लैंग्वेज एज द ओक. एज द टाइम पासेस एंड दे हैव प्रोग्रेस द लैंग्वेज आल्सो, इन 1995 व्हेन दे हैव गॉन टू रजिस्टर दिस लैंग्वेज विद द नेम द सेम नेम ओक, दे फाउंड दैट सम अदर थिंग वाज रजिस्टर्ड विद द सेम नेम. तो आप मैं एक गवर्नमेंट लॉस के अकॉर्डिंग मैं बता दूं that we can't register two things with the same. हम दो चीजों को सेम वे से रजिस्टर नहीं कर सकते. So they have failed to register with this name. So another name came into field, that is Java. अब ये Java क्यों आया? Java क्यों आया? ये दो reasons से आया. पहला reason जो आपको books में मिलता है या कई writers बताते हैं या आपके teachers से मुझे सुना होगा, that it is a full form of something. लेकिन मैं आपको बता दूं, एज पर द प्रोडक्शन जावा डजंट हैव एनी फुल फॉर्म. जे का मतलब जेम्स होस्ले बिल्कुल ही नहीं है. और मैं इसका रीजन बताता हूं. फर्स्ट, जावा बिलोंग्स टू द आइलैंड इन इंडोनेशिया जहां की कॉफी बड़ी फेमस है. एंड एट दैट टाइम ऑफ मीटिंग दे हैव taken that coffee, so they named this language as Java, J-A-V. ठीक है, एक आइलैंड का नाम है. और यही रीजन है कि आपने जावा का नाम कहीं भी देखा होगा, they have made a cup and a plate. ठीक है, एक कप आपने कप प्लेट देखी होगी कहीं भी. अगर जावा आपने पढ़ा होगा, they have must found this figure, a cup and a plate. This belongs to the coffee फ्रॉम द जावा आइलैंड. ठीक है, एक यही सबसे इम्पोर्टेंट रीजन था जो मैं डिस्कस करना चाहता था, बिकॉज यहाँ बहुत कंफ्यूजन होती है. कई टीचर्स बोल देते हैं कि जावा का फुल फॉर्म है, बट इट इज टोटली रॉन्ग. जावा का कोई फुल फॉर्म नहीं है. आप किसी भी वेबसाइट पे जाके देख सकते हैं. ऑफिशियल वेबसाइट इज सन माइक्रो सिस्टम. सन माइक्रो सिस्टम ने ही इसको डेवलप किया था. मैं बता दूं, सन माइक्रो सिस्टम वॉज देयर जो अब ओरेकल में कन्वर्ट हो गया है, कोलैबोरेशन हो गया है ओरेकल में.
सर माइक्रो सिस्टम वॉज देयर जिसमें ग्रीन प्रोजेक्ट कंटिन्यू चल रहा था एंड नाउ मूव ऑन टू द क्लासेस एंड द ऑब्जेक्ट्स. सो व्हाट आर द क्लासेस? क्लासेस आपने सुना भी होगा इन जावा वी हैव टू हैव टू थिंग्स ऑन क्लासेस एंड द ऑब्जेक्ट एंड बिकॉज ऑफ दिस ऑब्जेक्ट इज नोन एज द ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्राम. सो दिस इज ऑलरेडी कंप्लीटेड. नाउ लेट अस डिस्कस द कॉन्सेप्ट ऑफ क्लास एंड द ऑब्जेक्ट. सो व्हाट इज द क्लास? क्लास क्या होता है? द क्लास इज नोन एज द ब्लूप्रिंट ऑफ एन ऑब्जेक्ट. द क्लास इज नोन एज द ब्लूप्रिंट ऑफ एन. सो क्या कहते हैं? द ब्लू हाउस यू मस्ट हैव गॉन थ्रू द ब्लू प्रिंट ऑफ दैट. तो क्या होता है? फर्स्ट यू क्रिएट द ब्लू प्रिंट दैट डिफाइंस. सपोज सिक्स रूम्स फॉर देयर, या इसमें सिक्स रूम्स होंगी, या किचन होगा, बाथरूम होगा, व्हाट एवर द रीजन, गैलरी होगी. ये हमारा ब्लू प्रिंट है, ये क्लास है. एंड विद द हेल्प ऑफ दिस क्लास वी कैन जनरेट द मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स. मल्टीपल ऑब्जेक्ट मीन्स एक घर बनाया मैंने ओरिजिनल, दूसरा घर बनाया, तीसरा घर बनाया, चौथा घर. सो व्हाट डज इट मीन? थ्रू वन इन वन क्लास वी कैन जनरेट द मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स. ठीक है, तो क्लास क्या हुआ? जस्ट लाइक अ ब्लू प्रिंट ऑफ एन ऑब्जेक्ट. ऑब्जेक्ट इज अ रियल वर्ल्ड एंटिटी दैट एग्जिस्ट, जो एग्जिस्ट करती है. दिस इज नोन एज द ऑब्जेक्ट. ठीक है, आई होप यू अंडरस्टूड. इसलिए आपने देखा भी होगा क्लास के अंदर कई सारे ऑब्जेक्ट बनते हैं. ठीक है, एक पॉइंट है मैं डिस्कस करना चाहूंगा, तो वेरिएबल. वेरिएबल क्या होता है? व्हाट इज द वेरिएबल? अभी सुना है वेरिएबल? ओके, लेट मी डिस्कस. व्हाट इज वेरिएबल? वेरिएबल्स वो क्वांटिटी होती है जो वेरी करती है. As the name suggests, that varies. अब इसका मतलब क्या होता है? Variable is a memory location. The exact definition is variables are the memory locations whose value may or may not change during the execution of the program. ये क्या हुआ variables हमारी? Memory location. ठीक है? A is equal to 2. A की value क्या है? 2. A is a variable because now its value is 2. अगर मैं इसी के next step पर कर दूँ 3. टू रिप्लेस होके क्या हो जाएगा? एक नाम से दो मेमोरीज नहीं बनती. व्हेन वी पुट द थ्री ए, इट विल रिप्लेस द प्रीवियस वैल्यू एंड कंटिन्यू विद द न्यू वैल्यू. तो टू की जगह क्या आ गया? नाउ दिस इज द कॉन्सेप्ट ऑफ वैल्यू. वैल्यू मीन्स द मेमोरी लोकेशन हूज वैल्यू गोइंग टू चेंज ड्यूरिंग द एग्जीक्यूशन ऑफ द प्रोग्राम. ये पहली बात. अब इन जावा वी हैव ऑब्जेक्ट. वेरिएबल्स को इन ऑथेंटिक लैंग्वेज में हम ऑब्जेक्ट ही बोलते हैं. जनरल लैंग्वेज में हम बोल सकते हैं दैट वी आर इंट ए इज इक्वल टू टू ए वेरिएबल है. बट अगर मैं प्रैक्टिकली बोलूं या प्रोग्रामर के कॉन्सेप्ट से बोलूं, वी हैव ऑब्जेक्ट हूज वैल्यू इज ए. इसीलिए हमारे जावा में हर चीज को ऑब्जेक्ट के टर्म में लिया जाता है. ठीक है, आप यूज कर सकते हो वेरिएबल, दैट डजंट मेक द प्रॉब्लम, बट स्टिल हम उसमें हमेशा ऑब्जेक्ट, इसीलिए इसको ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कहा जाता है. नाउ कम्स टू ऑब्स. आपके ऑब्स क्या? तो व्हाट इज ऑब्स? व्हाट इज ऑब्स? ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग एंड दिस इज एस फॉर कॉन्सेप्ट्स. Okay, as for concepts. So, it is OOPS. OOPS. Okay? Object-oriented programming concept. What are the OOPS features? Shayad sune bhi honge. Encapsulation. Encapsulation. Polymorphism. ठीक है, कुछ लोग इसमें अब्स्ट्रैक्शन को इन्वॉल्व करते हैं. ठीक है, दैट्स व्हाई आई सजेस्ट अगर जब तक अब्स्ट्रैक्शन पूछा ना जाए
don't put this definition in the books concept. क्योंकि ये abstraction encapsulation में ही involve होता है, अभी हम बात करेंगे उसके, ठीक है? So don't put this feature in the proofs concept. Don't tell anyone. अगर ये namely पूछते हैं what is abstraction, you can give this name. इसकी definition आप ले सकते हैं. Now let us discuss one by one. So what is encapsulation? Encapsulation, take it from the word the capsule. Encapsulation में आपको capsule देखा होगा. We have two portion of the capsule और उसके अंदर medicine. So encapsulation means encapsulate the data or binding up of data. Binding up of data. Data को bind करना, medicine को bind करना काम होता है capsule का. And the binding up of data is done by the feature known as the encapsulation. क्लास के बाद हम ब्रैकेट लगाते हैं. आपने शायद एक कोई प्रोग्राम अगर बनाया होगा, क्लास के बाद हम ये ब्रैकेट लगाते हैं. दिस इज नोन एज द एनकैप्सुलेशन. वी आर एनकैप्सुलेटिंग एवरी डेटा विद इन द क्लास. ओके, द सेकंड फीचर इज पॉलीमॉर्फिज्म. पॉलीमॉर्फिज्म मींस, पॉली मींस मैनी एंड मॉर्फ मींस फॉर्म्स. इट टेक्स द मैनी फॉर्म्स. अब मैनी फॉर्म्स वर्ड कहां से आया? सपोज वी हैव टू कैलकुलेट द एरिया. अभी शराब ले नहीं जाते होंगे, ओवरलोडिंग ओवरराइडिंग दोनों ही नहीं पढ़ाया आपने. बस लेट अस कंसीडर एरिया. एरिया ऑफ द स्क्वायर एरिया होता है, एरिया ऑफ द रेक्टेंगल एरिया होता है, एरिया ऑफ द सर्किल एरिया होता है. सो द सेम नेम, द सेम नेम टेक्स अ मैनी फॉर्म्स. वी मे हैव द डिफरेंट एरियाज विद द सेम. And the feature that gives us this type of technology or the way to give the same name to different functions is known as the polymorph. Okay, we will learn this step by step when we came to overriding or overloading. But now you can learn more many forms. It takes the many forms. Area of the circle ka alag formula, area of the square ka alag formula, area of the rectangle ka alag formula. अलग अलग फॉर्म है बट स्टिल वी यूज द सेम. हमने नाम सेम रखा है. क्यों नाम सेम रखा? क्योंकि अगर हम नाम अलग ले लेंगे इट मेक्स कंफ्यूजन. कंफ्यूजन क्यों क्रिएट करेगा? एरिया ऑफ द सर्किल, आप कितने एरिया बन सकते? वी हैव लॉट्स ऑफ फिगर्स. लेकिन नाम हम वो रखते हैं जो इसका फीचर बताता हो. फीचर इज एनफ फाइंड द एरिया. इसके अंदर क्या होता है वो बात की बात है, ठीक है? ब्रैकेट में क्या होता है और ये है क्या एक्चुअली में, ये बात की बात है. फंक्शंस है, मेथड्स क्या है, बट स्टिल टेक्स द मल्टीपल फॉर्म्स इज नोन एज द पॉलीमॉर्फिज्म. ये फीचर ऊप्स का हमें पॉलीमॉर्फिज्म कहते हैं, ठीक है? आई विल पुट मेनी फॉर्म्स. द थर्ड वन, व्हाट इज द थर्ड वन? द थर्ड वन इज इनहेरिटेंस. इनहेरिटेंस मीन्स इनहेरिट, इनहेरिट प्रॉपर्टीज को इनहेरिट करना. धीरूभाई अंबानी की प्रॉपर्टी इनहेरिट करी मुकेश अंबानी, मुकेश अंबानी टू हिज सन. तो व्हाट इज इनहेरिटिंग? द प्रॉपर्टी ऑफ द अपर क्लास और द सुपर क्लास टू द इनर क्लास. यहाँ पे सुपर क्लास और इनर क्लास ये सब क्लास का कॉन्सेप्ट है, वो बात की बात है. बट स्टिल यू कैन अंडरस्टैंड व्हाट इज इनहेरिटिंग. इनहेरिटिंग द प्रॉपर्टी ऑफ द अपर क्लास. ये प्रॉपर्टी क्यों आई? समटाइम्स वी नीड टू अपडेट द डेटा. कई बार हमको डेटा को अपडेट करना पड़ता है. सपोज करो आज हमारे पास 100 रुपीज है, ठीक है? आफ्टर वन ईयर वी मे अर्न 900, तो इट बिकम सो इट इज द वी आर गोइंग टू इनहेरिट दिस 100 रुपीज एंड इन अवर क्लास वी आर गोइंग टू जनरेट दिस 1000 रुपीज, ठीक है? जितनी मुकेश अंबानी की प्रॉपर्टी है, धीरूभाई अंबानी की प्रॉपर्टी उतनी नहीं थी. लेकिन क्या मुकेश अंबानी ने जीरो से स्टार्ट किया था? नो, ही स्टार्टेड फ्रॉम वेयर द धीरूभाई अंबानी एंड्स. सो दिस इज नोन एज द इनहेरिटिंग द प्रॉपर्टी ऑफ द अपर क्लास एंड प्रोमोटिंग टू द सब क्लास. और उनका जो सब क्लास है, मतलब उनका जो सन होगा वो उस प्रॉपर्टी को इनहेरिट करेगा. कॉन्सेप्ट यूजिंग दिस फीचर इज नोन एज द इनहेरिटेंस एंड दिस अब्स्ट्रक्शन. Abstraction is the most important concept of proof. Abstraction means the hiding the implementation detail from the user.
बाइक एग्जीक्यूट करनी है, बाइक चलानी है, कोई रिक्वायरमेंट नहीं है उसका, इंजन कैसे वर्क करता है, कैसे वर्क बाइक कैसे चलती है, हमें कोई यूज नहीं है. व्हाट इज इम्पोर्टेंट, हाउ इट एक्सेलरेट्स, वो एक्सेलरेट कैसे करती है. सेकेंड थिंग, अगर मैकेनिक के पास जाएंगे, मैकेनिक को कोई लेना देना नहीं है दैट व्हाट कलर ऑफ द बाइक बिलोंग्स टू, वो बाइक किस कलर की है, उसका कॉन्सेप्ट क्या है, हाउ द इंजन वर्क्स. तो इम्प्लीमेंटेशन डिटेल्स यूजर से छुपाना और केवल उसको प्रोवाइड करना जिसको रिक्वायरमेंट है, बिलोंग्स टू अस, ठीक है. बेस्ट एग्जांपल यही है कि हमें कार चलाते वक्त उसका स्टीयरिंग इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है, नॉट रिक्वायर्ड कि इंजन कैसे वर्क कर रहा है या पेट्रोल कैसे काम कर रहा है. दैट फीचर बिलोंग्स टू अब्सट्रक्शन, और ये अब्सट्रक्शन फीचर एक्चुअली एनकैप्सुलेशन पे है, बट स्टिल अगर कोई आपको सजेस्ट करता है यू यूज दिस फीचर, यू कैन यूज इट, ठीक है. अगर एग्जाम में आपको लिखने को आ जाए राइट द फोर फीचर्स ऑफ क्रूज, यू कैन यूज इट, बट स्टिल आई एम सजेस्टिंग ओनली दीज थ्री फीचर्स इन क्रूज, बिकॉज एज पर माई नॉलेज अब्सट्रक्शन कम्स इन एनकैप्सुलेशन, इनसाइड एनकैप्सुलेशन, ठीक है. एनकैप्सुलेशन क्रूज के ये तीन ही फीचर्स होते हैं, आजकल बुक्स में ये चार फीचर इंक्लूड करना शुरू करते हैं, ठीक है. लेकिन बुक्स कुछ भी इंक्लूड करें, वी कांट डिनाई द बेस ऑफ दैट. बेस मीन सन माइक्रो सिस्टम ने कहा था दैट वी हैव हूप्स फीचर इन दिस ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग एंड दिस एस इज फॉर कॉन्सेप्ट्स, कॉन्सेप्ट्स का एस दिया गया, तभी एस स्मॉल, ठीक है. नाउ व्हाट रिलेटेड हूप्स ऑफ जावा से क्यों रिलेटेड, हम जावा में क्यों पढ़ते हैं, बिकॉज जावा इज गोइंग टू अप्लाई दिस हूप्स फीचर फॉर देयर प्रोग्रामिंग पर्पसेस. जावा अपने प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में ऊप के सारे फीचर्स को इन्वॉल्व करता है, इसीलिए इसको हम ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज. लेट अस क्विक रिवाइज, व्हाट इज क्लास, क्लास द ब्लूप्रिंट ऑफ एन ऑब्जेक्ट दैट डिफाइन हाउ द ऑब्जेक्ट लुक्स लाइक, ऑब्जेक्ट द रियल वैलिडिटी, रियल वैलिडिटी कैसे बनती, और क्लास कैन हैव मल्टीपल ऑब्जेक्ट, क्लास के अंदर हम मल्टीपल ऑब्जेक्ट बना सकते हैं, वी हैव ऑलरेडी लर्न, एक हमने घर का ब्लूप्रिंट बनाया है, वी हैव जनरेटेड द मल्टीपल होम्स विद दिस ब्लूप्रिंट, ठीक है. Oops, what is the OOP feature? OOP feature encapsulation, polymorphism, inheritance, and abstraction was also there. Encapsulation means binding up of data, encapsulate karna, aap encapsulation ko aise seekh sakte ho. Second form is polymorphism, poly means many and morphism means form. So it takes a many form when we have multiple, we have same name with the multiple implementation. Iska yahi matlab hota hai, same name with the multiple implementation. And the third one is inheriting the property. Inheritance to aap kya actually mein 10th mein hai hi nahi, 9th 10th mein nahi, it goes to 11th and 12th as a further. Bahut important concept hai, because inheritance hi wo concept hai jo humko ये अथॉरिटी देता है दैट वी कैन अपडेट द डेटा, हम डेटा को अपडेट कर सकते हैं. सो इनहेरिटेंस इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक और बहुत वास्ट टॉपिक है, ठीक है. तो इनहेरिटेंस अब्सट्रैक्शन, अब्सट्रैक्शन इज द हाइडिंग द इम्प्लीमेंटेशन डिटेल फ्रॉम द यूजर, ठीक है, और केवल उसको प्रोवाइड करना हु रिक्वायर्ड दैट, ठीक है. आई होप यू हैव अंडरस्टूड माई क्लास, और इफ यू हैव the key point I have discussed, अगर उसमें कोई डाउट हो यू कैन आस्क मी, और जस्ट गो टू द फर्स्ट वीडियो एंड देन मूव टू दिस वीडियो. ये सारी क्लासेस ऐसे चलेंगी, क्लास फर्स्ट सेकेंड लेक्चर, मे बी कंटिन्यू टिल द कोर्स है, ठीक है. ओके, थैंक यू.